ਦੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਉਹ ਖੈਰਾ ਸਾਹਿਬ ਮੈਗਨੈਨਿਮਿਟੀ ਤੇ ਵਧਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਇਟਸ ਕਲੀਅਰਲੀ ਸ਼ੋਜ਼ ਟੂ ਗੋ ਹਾਂ ਕੁਝ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਐਮਐਲਏ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਸ ਸੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਸੁਣੋਗੇ ਮਗਰ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਟਾਈਪ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕਿ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਯੂ ਸੀਨ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਇੰਟਰਪਸ਼ਨਸ ਮੇਰੇ ਭਾਸ਼ਣ ਤੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਉੱਠ ਕੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਭਾਸ਼ਣ ਤੇ ਵੀ ਇਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ ਸਾਡਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਓ ਟਾਈਮ ਵੀ ਕੱਟਤਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਢਾ ਲਓ 25 ਇੰਟਰਪਸ਼ਨਸ ਇਨ 35 ਮਿੰਟ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਤੇ ਕੀ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕਰੂਗਾ ਹਰ ਮਿੰਟ ਹਰ ਸਕਿੰਟ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਇੰਟਰਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚ ਆ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦੇ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹੈ ਐਂਡ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਤਗੜੇ ਹੋ ਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬੀਜੇਪੀ ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਹ ਮਾਈਨਿੰਗ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤਗੜੇ ਹੋ ਕੇ ਸੀ ਲੜਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਐਸਸੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦਾ 200-300 ਯੂਨਿਟ ਇਸ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ 200 ਵੀ ਖਾ ਗਏ ਐਸਸੀਬੀਸੀ ਦਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੁੱਦਾ ਜੋ ਮੈਂ ਤੀਜੀ ਲਾਸਟ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ 25,000-30,000 ਇੰਪਲੋਈ ਐਸਐਸਏ ਰਮਸਾ ਟੀਚਿੰਗ ਸਟਾਫ ਜਿਹਨੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਤਿਆਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਇਤਿਹਾਸ 'ਚ ਹੋਇਆ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕਿ ਉਹ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਆਇਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੁਣੋ ਸਮਝੋ ਹੱਲ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਾਂਗਾ ਫੇਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ 'ਚ ਤਗੜੇ ਹੋ ਕੇ ਸਭ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਲੜਾਈ ਅਸੀਂ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮਗਰ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਟਾਈਪ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਲਾਈ ਖੜੀ ਆ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਭ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਲੜਾਈ ਲੜਨੀ ਪੈਣੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਨੀਥਿੰਗ ਐਲਸ ਜੀ ਮੂੰਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਖੋ ਜੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਨਾ ਮੂੰਹ ਕਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦਲਤਾਂ ਵੱਲ ਕਰ ਲੈਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਹ ਸਭ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਦੇਣ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਗਜ਼ ਲਿਆਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲ ਕਰ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਵਾਅਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਟੋਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਵਾਈਆਂ ਕੰਮ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਭੱਜੇ ਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਯਾਦ ਕਰਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਤੇ ਯਾਦ ਕਰਾਉਂਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਪਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਕਾ ਐਮਐਲਏ ਰਾਣਾ ਗੁਰਮੀਤ ਸੋਢੀ ਇਹ ਮੰਗ ਰੱਖ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਸੈਂਟਰ ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਸੇ ਸੈਂਟਰ 2 ਕਰੋੜ ਦੇ ਦੇ ਮਗਰ ਪੰਜਾਬ ਕੀ ਚੁਣੀ ਹੋਈ ਸਰਕਾਰ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਕੀ ਹੈ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਕੀ ਹੈ ਆਪ ਬਤਾਓ ਕਿ ਉਹ ਜੋ 39 ਮੋਸੂਲ ਮੇ ਮਾਰੇ ਗਏ 27 ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਹੈ ਆਪ ਉਨ 27 ਕੋ ਕਿਆ ਦੋਗੇ ਆਪ ਇਹ ਬੋਲੋ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਲੋ ਕਿ ਹਮ 1 ਕਰੋੜ ਹਮ ਦੇਂਗੇ ਉਨਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇ ਇੱਕ ਨੌਕਰੀ ਦੇਂਗੇ ਪੈਨਸ਼ਨ 20,000 ਕੀ ਲਾਗੂ ਰੱਖੇਂਗੇ ਤੋ ਹਮ ਵੀ ਉਨਕੋ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰੇ ਮਗਰ ਉਸ ਬਾਤ ਮੇ ਨਹੀਂ ਆਤੇ ਇਧਰ ਉਧਰ ਕੀ ਬਾਤੇ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕਰਤੇ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਸੰਕੇਤ ਹੈ 7-9 ਦਿਨ ਕਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ 2 ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਗਵਰਨਰ ਐਡਰੈਸ ਹੈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਜਟ ਹੈ ਦਿਨ ਕਿਤਨੇ ਰਹਿ ਗਏ ਭਾਗੇ ਸਭ ਹਰ ਵਾਇਦੇ ਸੇ ਭਾਗੇ ਇਹੀ ਬਾਤ ਅੱਜ ਪੁੱਛੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਹਮਨੇ ਆਂਗਨਵਾੜੀ ਵਰਕਰ ਸੇ ਥਰਮਲ ਪਲਾਂਟ ਕੇ ਵਰਕਰ ਤੱਕ ਟੀਚਰ ਕਾ ਹਰ ਇੰਪਲੋਈ ਕਾ ਜਿਸ ਪੇ ਨਯਾ ਬੋਝ ਡਾਲਾ ਜਿਸ ਇੰਪਲੋਈ ਕੋ ਦਰਕਨਾ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਉਸਕੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਇੱਕ ਗਲਤ ਰਵੱਈਆ ਇੱਕ ਡੰਡੇ ਵਾਲਾ ਰਵੱਈਆ ਅਪਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਨ ਸਭ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਜ ਉਠਾਨੀ ਥੀ ਕੁਛ ਹੱਦ ਤੱਕ ਉਠਾਈ ਹੈ ਅਗਲੇ ਦਿਨੋਂ ਮੇ ਵੀ ਉਠਾਏਂਗੇ ਹਮ ਸੈਸ਼ਨ ਕੀ ਵੀ ਬੜੇ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਤੇ ਹੋ ਔਰ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਟਾਈਪ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਕੋ ਬੋਲਣੇ ਹੀ ਨਾ ਦਿਓ ਡਿਸਰਪਟ ਕਰੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਵੀ ਹਮ ਵਿਰੋਧ ਕਰਤੇ ਹੈ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਹੀ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਮਾੜੇ ਹੈ ਉਹ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਨਾ ਆਪਦੇ ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਵੀ ਨਿੰਦੀ ਜਾਂਦਾ ਆਪਦੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਨਿੰਦੀ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਵਜ਼ੀਰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹੜਾ ਐਜ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇ ਸਕਦਾ ਜੇਟਲੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਜ਼ ਆ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿੰਗ ਲਾਇਆ ਕਪਿਲ ਸਿੱਬਲ ਵਾਜ਼ ਆ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸਿੰਗ ਲਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਅ ਛੱਡਤੀ ਆਹ ਫੂਲਕਾ ਸਾਹਿਬ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀ ਵਕਾਲਤ ਛੱਡ ਗਏ ਸੀ ਜਦ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਕੁਰਸੀ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਤਾਂ ਵਕਾਲਤ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਹੈਜ਼ ਲੈਡ ਬਾਈ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮਗਰ ਕੁਛ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਮੌਕਾ ਪ੍ਰਸਤ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਚੱਪਲ ਚੱਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ
की कुछ नौ रखे मिट्टी की ढलिया मिट्टी का ढला कद रुड़ा इधरली गुलाब की क्यारी च कद रुड़ा उधरली गुलाब की क्यारी च कद नर्मदा माई च तिणका रुड़ा ए नू कद रुड़ा ओनू होने जी की मैं गल करा उन्होंने गल हां जी अच्छा जी ते बहुत चंगी गल है जी हाले तक आप दे टब्बर च तो वंडी नहीं गई उन्होंने तो साडे तक आप दे मुद्दे तो सारे तो ही भज गई पहला तो इन्ना छोटा सैशन जे सैशन की मंग करो कि वड्डा कर दो क्योंकि गवर्नर एड्रैस एंड बजट सारे साल च की गवर्नमेंट की दिशा मनशा की रहूगी अज थोड़े सामने वेखन सिचुएशन आई है वह इंदिरा गांधी की एमरजेंसी टाइप सिचुएशन कि ना बाहर बोलन देवे तो ना अंदर बोलन देवे कल्ली ब्रूट मजोरिटी का फायदा उठावे मगर मैं ये विश्वास नाल कह सकदा कि आवाज़ तो एको बड़ी होंदी है जद जद मौका मिलेगा जिथे जिथे मिलेगा तगड़े होके किसानी दी नौजवानों दी दलित भरावां दी इन्हां सब दी गल बहुत तगड़े होके असी उठावांगे मुलाजमां दियां इस तरह अज होया कि चलो सब तो पहला तो मैं उन्होंने एक बेनती की मैं कह कई काम ऑनगोइंग होंदे आ कि तुसी चंडीगढ़ की मंग छड़ के पंजाबी स्पीकिंग एरियाज की मंग छड़ के 84 दे इंसाफ की मंग छड़ती है कि तुसी मन बना लिया कि तुसी ए मुद्दिया नू खत्म करता दे आर नॉट अ मुद्दा फॉर यू एनी वॉर तुसी क्लीयर कर दो आपकी स्थिति कि थोड़े लिए चंडीगढ़ पंजाब नू मिले ये मुद्दा है कि नहीं है 84 दे लोगों नू इंसाफ मिले ये मुद्दा है कि नहीं है मगर अज थोड़े सामने होया कि उहदे बारे तो गल नहीं करते इधर उधर की बात करते सन चलो वह भी छोड़ो फिर इन्हों का सब तो वड्डा इंपोर्टेंट लोगों नाल वादा सी मैं कहा थोड़ी सरकार मिली थोनू बधाई है तुम एड्डी वड्डी गिनती च आए आ दिस इज़ द फोरम दैट वॉज गिवन टू ईच एंड एवरी हाउस ये लिखा कि है करजा खुरकी खत्म फसल की पूरी रकम फुल नेम पिंड डिस्ट्रिक्ट हलका करजे की रकम कैन यू इमेजन करजे की रकम फुल करजा मतलब आड़तीए का कोऑपरेटिव का प्राइवेट का हर चीज़ फिर अगे की कहता कैप्टन अमरिंदर सिंह कमिटमेंट वैन वी फॉर्म द गवर्नमेंट ऑल फार्म डेट इनकलूडिंग दैट ऑफ एग्रीकल्चरल लेबरर्स विल बी वेव्ड ऑफ फार्म लैंड ऑक्शनिंग एंड सबसिक्वेंट डिस्पोजेशन विल बी आउटलॉड मैं कह हाई कोर्ट से तुसी एक मिनट यार हाई कोर्ट से तुसी एफिडेविट देता कि जो प्राइवेट बैंकों की कुर्की है या मनी लेंडर की कुर्की है दैट्स अ नैचुरल जस्टिस प्रोसैस कुछ नहीं कर सकेंगे 67 ए का जवाब तुसी विधानसभा से देता चंदू माजरा साहब न कि 1986 तो कदों वरतों च ही नहीं आई मैं कह कुर्की वाले मसले तो भी भज गए कैप्टन अमरिंदर सिंह रिप्लाइड टू हरिंदरपाल चंदू माजराज क्वेश्चन की वैन वॉज द स्टार्ट ए लास्ट यूज ये सवाल सी ते जवाब च आया ये लास्ट 1986 च ये लाई गई है ते थोड़े तो दोवें गल्लां तो भज गए मैं कहा फिर तुसी वादा कीता सी कि जेड़े किसान की डैथ होंदी है उहदी किसान दे परिवार दे इक जी नू नौकरी दोगे 10 लाख का उहनू मुआवजा दोगे उहदा सारा करजा माफ करोगे मगर तुसी गए हो दो तीन थां ते प्रोग्राम किया 400 किसानों की डैथ हो गई उन्ने दिन सरकार दे पूरे नहीं होए तो थोड़ा फाइनैंस मिनिस्टर की कहिंदा दफा करो ये तो भिखारी ने दफा करो भिखारी ने उही मनशा उन्हां दे एड्रैस च वेखण नूं मिलदी है कि करजा माफ़ी तो करजा राहत बन गई है करजा माफ करना सी हुण करजा राहत वेवर ते आ गए है मैं कह उही मनशा जो उहदे जबान तो निकली उहदे कलम ने लागू करती ते मैं कहा तुसी जाके जिथे प्रोग्राम किया उत्थे ए नहीं कि हले उन्हां विचारे किसानां दे नाल दी डैथ होई है उन्हां दे हले सिवें ठंडे नहीं होए सी ते थोड़े जाके कांग्रेसी की करदे सी इश्क दा गिद्दा पाउंदे सी मैं कहा थोनू शर्म आउणी चाहीदी कोई जवाब नहीं फिर आ बुद्ध सिंह किसान है अज थोड़ी एक अखबार ने लिखिया That is a video recording in the last time after giving his budget. Sanu ta bolan di wari ajj aayi. When it's a recording, I'll just give it to you. If mere phone to chala ke unhe just play that recording. It's on my phone. Just tell my PA. He is telling
इन द न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कि इन्हों नू दफा करो ये तो भिखारी ने एंड दैट इज वॉट आई सैड इज शोइंग ऑन योर पेपर बिकॉज फ्रॉम कर्जा माफी यू हैव नाउ शिफ्टेड टू कर्जा राहत किसान नू क्या सी मेरा भी किसान नू क्या सी एंड 90,000 करोड़ की माफ़ी की थोड़े मुख्यमंत्री ने गल की है गल की सी कि सारे आड़ती का वह भी रिकॉर्डिंग है कि सारे आड़ती का कोऑपरेटिव का प्राइवेट बैंकों का सब का कर्जा माफ होगा मगर थोड़े सामने अज हर गल तो भज गए मैं क्या 0.36% ऑफ द टोटल कर्जे की माफ़ी तुम करते हो तो अपनी पिट थप पाने तुसी हू आर यू ट्राइंग टू फूल जे स्कीम चंगी होंगी तो 400 किसान क्यों खुदकुशी कर गया कोई वह जवाब नहीं मिलया ना उन्होंने परिवारों को कोई नौकरी दी गई है ना उन्होंने 10 लाख मुआवजा दिता गया मैं क्या तुम सारे वहद्या तो पहले ही तो नहीं भज गए नाले ये की लिखते हैं आप ब्रैकेट से लिखिया एग्रीकल्चरल फ्राम लेबरर कि भी माफ होगा मैं क्या खेत मजदूर की तुम गल नहीं करते सो आई सैड दिस इज योर डॉक्यूमेंट तो तुम अपने वहद्या तो भज गए हो तो सुखी रंधावा किसान हमदर्दी करने की जगह उन्होंने कह रहा कि जब झंडी लगेगी तो फिर तेरे कर्जे की माफ़ी की गल करेंगे अलग तो साढ़े कर्जे की चढ़े पे है सिर से यह जी गल तो की जवाब दोगे फिर मेरे ना गुस्सा कर लग पे कि जी तुम डॉक्टर मनमोहन सिंह का धन्यवाद करो मैं तो करदा मैं तो डॉक्टर साहब न सरदार भी समझदा तो असरदार भी समझदा मैं क्या थोड़ा मंत्री है लाल बूटा वाला अज नहीं दिस रहा पुछो वो की कहता मौनी बाबा बुला व्यर्थ शास्त्री बुला वो थोड़ी जिनी जिंदी फोटो तुम आ सारे फार्मा से लाई आ मैनीफेस्टो फड़ाई यार उन्होंने मैं क्या जी सोनिया गांधी असी श्रीमती सोनिया गांधी कहें क्या मुनी असी तो उन्होंने पप्पू उन्होंने राहुल गांधी कहें क्या पप्पू वो गुस्सा करते नहीं कहण का भाव बेसिकली जेडे असल बंदे चाहिए सी रौला पाने वाले जेडे कांग्रेस के हमदर्दी वो पिछे रह गए अगे आ गए चलो छोड़ो फिर आ गई घर घर नौकरी कैप्टन ने सहु चुकी हर घर एक नौकरी पक्की मैं क्या कितने यदा पूरा कर दौ बाकी तुसी वेख ही लिया हाले तो मैं इतने तक ही पहुँचा सी जो कमिश्न से राजनीति की जा रही है मैं क्या आ फोटो लाई सी मैं क्या जिन्हें लाई है फ्रीकुएंट फ्लायर वो मंत्री साहब मैं क्या उन्हें तो पता नहीं कि पार्टी का मैनीफेस्टो अगे तैयार करना यह तो थोड़े गल पौ मैनीफेस्टो थोड़ा बनाया सी उन्हें पिछली बारी एक बारी अकाली दल का करता एक बारी PPP का करता एक बारी कांग्रेस का करता अगली बारी मायावती का कर दूँ मैं क्या जानू स्यापा तो थोड़े पैना जिन्होंने बना के आ फोटो जिन्हें लाई फिरते हो तुम फिर भी वह गल हमदर्दी तो करते सन कि वाकई सानू फसाता है तो आ नौजवानों का अगे प्रण की है कैप्टन अमरिंदर साहब की फोटो लगी अगे प्रण करते हैं आए कैप्टन अमरिंदर सिंह प्रोमिस यू दैट अपॉन फॉर्मिंग द गवर्नमेंट इन पंजाब 1 job पर फैमिली विल बी प्रोवाइडेड टू अनएम्प्लॉयड यूथ between the age of 18 and 35 years till such employment is provided they will be given an unemployment allowance of 2500 per month 36 month main kya eh thode vaade ghar ghar ja ke kite har vaade to bhaj gaye ho jehde thode oh do tin wazir agge jinna di badi frequent flying hundi hai oh kuch bolde hi nahi si ajj chaun manifesto ta unna ne taiyar kita si chalo ये गल भी अगे जी गल मैं नहीं कर पाया मैं थोड़े नाल सांझी करदा देखो आम आदमी पार्टी सारी तो नहीं मैं कह सकता कई पार्टी नू अपनी नू कमिटेड भी ने ते केजरीवाल साहब नू भी कमिटेड है मगर एक दो बंदे जरूर है एक तो जेडे डे एंड नाइट काम कर रहे हैं ते एक जेडे इस मंशा नाल कर रहे गिव एंड टेक जिन्हों का हो गया हू हैव बिकम द बी टीम ऑफ द कांग्रेस क्विड प्रो को हो गया जीजे भाइये की गल मुक गई है कि उत्थे रणजीत सिंह कमिशन दे जिहड़ी ये रिपोर्ट मंगी है कि मैं क्या मैनू कोई कहिंदा जी प्रेस वाला कहिंदा जी की कन्न च गल करदे सी मैं क्या आनंद भरजाई कट्ठिया ने इन्हां ने की गल करनी उप उपरों लड़दियां ने आनंद भरजाइयां कट्ठिया ने हालात तो यह है कि खैरा तो रणजीत सिंह रिश्ता भी हो जा तो सत्कारयोग रिश्ता तो काम वो कर रहे कैप्टन अमरिंदर सिंह लई जदों रिपोर्ट आनी है अकालिया के उल्ट बनाई है रिपोर्ट सारा पोलिटिकल इनपुट वो A to Z सिर्फ तो सिर्फ कांग्रेस पार्टी तो मिस्टर सुखपाल सिंह खहरा तो जिस दिन आजूगी फिर गुरु ग्रंथ साहब महाराज की बेअदबी दे तुसी शुभ चिंतक हो फिर सुप्रीम कोर्ट की इनकुआयरी मार्क करो सिटिंग जज की भजदे क्यों
मगर उहदे ते वी इहनां ने राजनीति करनी है। तो राजनीति की करनी है, फिर अपने MLA नूं हले तो पार्टी बनी नहीं तो बना के कहना सी देखो इन्हां ने गुरु ग्रंथ साहिब के मसले च एडा वड्डा काम कीता, इसलिए साडा फर्ज बनता कि आपां कांग्रेस का साथ दईए। मगर कुछ लोग ये गल समझ गए, वो काम उन्हां दा फेल करता। ये जिहड़ा फिक्स्ड मैच अंदर चल रहा है साइयां वधाइयां दा, वो इराक दे फैमिली विक्टम्स नूं एक रुपया नहीं दिता कांग्रेस सरकार ने, एक 6 महीने की 20,000 उन्होंने